तो हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करता हूं वीके टेक टीम में। आज हम बात करने वाले हैं ये जो हमारे पास वायरलेस कीबोर्ड है, जो गैलेक्सी टैब A8 का जो हमारा जो है सैमसंग का, तो उसी के जो वायरलेस कीबोर्ड है उसके बारे में हम करेंगे बात और करेंगे इसी की अनबॉक्सिंग। तो हेलो फ्रेंड्स, फटाफट कर लीजिए वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए। बैक साइड में देख सकते हैं, इसमें आपको 100% की गारंटी दी गई है और साथ ही साथ नीचे के आप ऑप्शंस देख सकते हैं। बेसिक क्या क्या ये काम कर सकता है। आपका वर्किंग वोल्टेज 3 to 4 वोल्ट का है, ठीक है ना, करंट। उसके बाद फिर आपको वर्किंग टाइम 100 आवर्स, सिप करंट 0.5 mAh, आपको बैटरी कैपेसिटी मिलती है 150 mAh की, कीबोर्ड कैपेसिटी मिलती है 300 मिलियन टाइम्स आपको कीबोर्ड पे आप टाइपिंग कर सकते हैं। फिर कनेक्ट डिस्टेंस 10 मीटर का आप डिस्टेंस रख सकते हैं। करंट चार्जिंग कनेक्ट 200 mAh की चार्जिंग जो कनेक्टर है हमारे पास वो 200 mAh का है। उसके अंदर एक कनेक्टर भी मिलेगा जो 200 mAh का है, बट ये उसके बाद फिर चार्जिंग पोर्ट आपको माइक्रो USB है। आप माइक्रो USB से जो पोर्ट है वो चार्ज कर सकते हैं, नॉर्मल जो आपके फ़ोन में मिलता है। मैचिंग पासवर्ड, कोई पासवर्ड नहीं है इसमें। फिर इसके अंदर वर्किंग करंट 3000 mAh, लो वोल्टेज अलर्ट आपको 3 से 3.3 वोल्टेज का है, ठीक है ना। चार्ज इनपुट मिलता है 2 से 3 घंटे, ठीक है, 2 से 3 घंटे में आप चार्ज कर सकते हैं। फिर वर्किंग टेम्परेचर आपको 10 डिग्री सेल्सियस प्लस 50 डिग्री सेल्सियस मिल जाता है। तो हम फटाफट इसको कर लेते हैं अनबॉक्स। सिंपली हमारा जो बॉक्स है इसे हम करेंगे ओपन। देख सकते हैं बॉक्स को ओपन करते से ही क्या निकलता है इसमें से। पहले ही हमारी एक चार्जिंग की पिन निकलेगी, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये सिंपली आपकी जो माइक्रो USB है, तो सिंपली जो आपका जो फ़ोन का है इसके चार्ज के लिए है। और ये जो सेकंड वाला ये है, ये आपका जो नॉर्मली जो आजकल के फ़ोन में इस्तेमाल की जाती है वो वाली पिन है। देख सकते हैं इस तरह की 2 तरह की पिन है। अब इस पिन को हम कर देते हैं साइड में। अब इस बॉक्स के अंदर से देख लेते हैं क्या निकलता है। तो इसके अंदर से निकल गई है एक डायरी जैसा कुछ। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो बॉक्स है ये पूरी तरीके से हो गया खाली, तो हम इसे कर देते हैं साइड में। सिंपली ये चार्जिंग की पिन है और ये डायरी जैसी कुछ है। देख सकते हैं डायरी फुल डायरी की तरह लग रही है। तो अब इसके साथ ये क्या है अब देख लेते हैं हम फटाफट। इसका जो सेंटर का पिन का ऑप्शन है इसे करते हैं ओपन, फिर इसे ऐसे चालू कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं आपको क्या दिखाई दे रहा होगा, ये है पूरा कीबोर्ड। ये कीबोर्ड सेक्शन है। कीबोर्ड के बाद ये आपको मिल जाएगा आपका मोबाइल फ़ोन रखने का सेक्शन। देख सकते हैं आप इसके अंदर ये आपको बताया गया है कीबोर्ड कैसे क्या वर्क करता है। इधर पे पावर बटन का है, वो सब हम धीरे धीरे देख लेंगे। तो इसको हम साइड में रखते हैं और हमारा जो टैब है इसे हम इससे अटैच कर लेते हैं। और ये जो हमारा जो देख सकते हैं पिन को भी हम कर देते हैं साइड। देख सकते हैं ये जो कीबोर्ड है ये हमने हमारे जो पैड है उसमें से बाहर निकाल लिया है। काफ़ी पतला सा स्लिम सा है और हम इसे अपने इस सेक्शन में से बाहर निकाल लेते हैं। देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा पतला जो कीबोर्ड है ये काफ़ी ज़्यादा पतला है। इधर पे देख सकते हैं आप सारे जो इसके सेक्शन है जिसके बारे में बताया था मैंने, कनेक्टिंग, वायर, चार्जिंग और पावर। ये ऑन ऑफ का सेक्शन है, ये ऑन का ही ऑन ऑफ का है। ये इसे स्लाइड होके ऑफ हो जाता है। जैसे इसे मैंने स्लाइड कर दिया इधर तो ये ऑफ हो गया, इसे मैंने स्लाइड कर दिया इधर तो ये ऑन हो गया। इसके बाद फिर इसमें कनेक्टिंग का भी सेक्शन दिया गया है। ये मैंने कनेक्ट दबाया, देख सकते हैं ये कनेक्टिंग सेक्शन स्टार्ट हो गया, ठीक है। ये इस तरीके से है और काफ़ी ज़्यादा स्लिम है। देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्लिम में है। और बैक पैनल दिखा देता हूँ मैं आपको। बैक पैनल में भी ज़्यादा कुछ नहीं है, तो यही है। और इसके बाद फिर सिंपली इसका जो है कैश सेक्शन है। इसके अंदर आप इसको कीबोर्ड को ऐसे रख देते हैं, वो चिपक जाता है। देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का है आपका कीबोर्ड। वायरलेस है, फुल्ली वायरलेस। 10 मीटर की रेंज है आपको, आप कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। फाइनली अब हम अपना जो टैबलेट है इसको इससे अटैच करेंगे। फाइनली हम अपने टैब को इससे अटैच कर देते हैं। देख सकते हैं ये हमारा जो टैब है ये पूरी तरीके से इससे हो चुका है अटैच। और हम इसके पीछे कुछ रख देते हैं ताकि ये गिरे ना। फाइनली आप देख सकते हैं हमारा जो टैबलेट है ये हो चुका है इसमें फिक्स। और अब हम इसका जो ब्लूटूथ का सेक्शन है इसे कर लेते हैं ऑन। ब्लूटूथ का सेक्शन ऑन करते से यहाँ से हम ये जो हमारा पावर बटन दिखाई दे रहा है आपको,
यहाँ पे इसको हम करेंगे ऑन। देख सकते हैं यहाँ पे बत्ती जल चुकी है। ये जो बत्ती जली हुई है यही हमारे जो बत्ती सिग्नल है कनेक्शन का। हमने फिर ये वाले सेक्शन भी दबा दिए, ये वाईफाई जो से कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब मैं इसमें देख सकते हैं इधर पे मिडी बोर्ड दिख रहा है, मैं इससे कनेक्ट कर देता हूँ। देख सकते हैं सिंपली पेयर का ऑप्शन आ गया है और ये जो है आपका पेयर हो चुका है। देख सकते हैं आप पेयरिंग हो चुकी है। अब इसके बाद फिर आपको इससे बैक करना है, मतलब मेन स्क्रीन तो आपका इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। सिंपली आप ये कीबोर्ड के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे देख सकते हैं मैं कीबोर्ड के लिए इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। ठीक है, बैक स्पेस, फिर चलिए मैं डाल देता हूँ TYPE टाइपिंग, एंटर कर दिया। देख सकते हैं आप कुछ भी आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं। ठीक है, अब बाकी इसमें आपको कहीं माउस का सेक्शन नहीं दिखता है तो आपको इसके अंदर जो है स्क्रीन का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। ठीक है, इसमें माउस का सेक्शन नहीं है। ठीक है ना, ये इधर पर आपको जो दिखाई देता है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। जो इधर का जो सेक्शन है, जो इधर का जो सेक्शन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा पहला वाला जो दिख रहा है आपका, जो ये वाईफाई का है। ये जब भी सिग्नल आपका स्टार्ट होगा तो आपका कनेक्शन का लिए स्टार्ट हो जाएगा। ये चार्जिंग का है, ये पावर का है। जब आपकी पावर कम हो तब बताएगा, अगर ये चार्ज मांग रहा हो तो ये बताएगा। वाईफाई के लिए ये है। और इसके बाद ये जो सेक्शन है, जो लास्ट वाला है, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो यहाँ पे मैं ये वाला ये हमारा जो फ़ॉन्ट लॉक करने का सेक्शन है, अगर इसे दबाऊंगा तो आप देख सकते हैं इधर पर जो लाइट है वो ऑन हो जाएगी। फिर जब मैं इस वाले बटन को प्रेस करूँगा तो वापस ये जो लाइट है वो ऑफ हो जाएगी। तो ये हमारा जो है फ़ॉन्ट के लिए, फ़ॉन्ट चेंज करने के लिए। ठीक है, अब इसके बाद फिर मैं वापस बैक जाता हूँ इसके ऊपर, स्क्रीन के ऊपर, और बैक स्पेस दबाता हूँ और कुछ भी टाइप कर देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं इसमें टाइप कर देता हूँ VK टेक TV और कर दिया मैंने एंटर। अब VK टेक TV डालते से सिंपली आप देख सकते हैं क्या आता है, हमारा जो VK टेक TV आ जाता है। मैं फिर से बैक स्पेस दबा के सही कर लेता हूँ, VK टेक TV, सिंपली VK टेक TV दबा। सिंपली आप देख सकते हैं VK टेक TV का ये जो है ये आ चुका है सेक्शन। तो इस तरीके से आप इसको लैपटॉप की तरह भी, कीबोर्ड की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये है इसका कीबोर्ड। तो इस तरह के कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग, आपको अनबॉक्सिंग कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो हेलो फ्रेंड्स, तो आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए। वीडियो को कर लीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।